इंजेक्टर टेस्ट करना है जमीन पर, तो पेट्रोल में पाइप ले लीजिए और डाल दीजिए और बैटरी का कनेक्शन को लगाइए और छोड़िए इस तरह से। देख रहे हैं ना, चारों इंजेक्टर क्लियर है। देखिए ये इंजेक्टर टेस्ट हो गया। इससे क्या होगा कि एक बार में कार में लगा दीजिएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, दोबारा खोलना नहीं पड़ेगा। ये टेस्टिंग का देख लीजिए। देख रहे हैं ना, पूरा इंजेक्टर चालू है, फुल प्रेशर में आ रहा है। अब देखिए किस तरह से फंक्शन तैयार हुआ। देख रहे हैं ना, बैटरी में लगाया हुआ है। यहाँ एक आदमी को पकड़वा दिए हैं बोतल इस तरह से करके, और देखिए अब किस तरह से तेल सब में आ रहा है। देख रहे हैं ना, तो ये पूरा टेस्ट हो गया। ऐसे ही कार नॉलेज वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल कारजी को सब्सक्राइब करें।